किनारे से दूर खड़े रहिए, एक जलद गाड़ी जाने वाली है। कोई यात्री रेलवे लाइन पार न करें। प्लॅटफॉर्म क्रमांक 1 च्या किनाऱ्यापासून दूर उभे राहा, एक जलद गाडी जाणार आहे। कोणीही रेल्वे लाइन ओलांडू नका। प्लेटफॉर्म क्रमांक 1 के किनारे से दूर खड़े रहिए, एक जलद गाड़ी जाने वाली है। मुंबई छत्रपती शिवाजी महाराज टर्मिनस